Hare Krishna everyone, welcome back to Kaizen G. I am your host Sakshin and firstly, I can't express enough gratitude for the overwhelming support you have showered on our last two videos. And your engagement fuels the spirit of me and I am truly grateful to all of you. Okay, so now diving into today's content, a crucial video for all of my Clash 10th warriors out there. This marks the grand finale of our Clash 10 strategy playlist, जिसमें अभी दो videos अपलोड हो चुकी हैं, ये third video है. And I'll unveil the secrets behind scoring a whopping 99 in social science, and yeah, I'll share the lessons learned from a minor setback in my Clash 10th board examinations, where I slipped to a score of 96. So grab your notes, pens, and buckle up, because this episode is packed with insights that could be the game changer you have been looking for. So let's embark on this final chapter of our Clash 10th journey together on Kaizen. Okay, and also remember things like paper attempting strategy and writing skills and the things to do after you finish writing the exam have already been discussed in the first two parts of this series. So to know about these things, you can go to my channel and watch those videos from my playlist section. Okay, so this video is divided into four segments. 1. How did I prepare for social science? 2. How to read NCERT? 3. The mistakes I did in maths? And the last segment covers the resources that I followed for these subjects. Okay, so moving on to the first segment. Firstly, talking about the things which I did and the sequence I followed for preparing for this subject. As I said, I started my real prep in middle of November, but social science ki to bahut late ki thi. I think maine January mid mein start ki thi reality mein. Usse pehle bhi I used to score full aur uske aas paas hi just by studying one day before exams as limited chapters aate the and I just went on to give my exam by watching a lecture of wo video ke last segment mein pata chalega. So yeah, it went on like this, but jab serious hua then I followed the given order to strengthen my social science skills. Number 1. Video lecture. Firstly saying, I had two great teachers of social science at my school. तो पहले तो उनके मैं lectures attend किए थे अच्छे से, उधर से याद आता था समझ, but at the time when I got extremely careless talking about 4-5 months, तो फिर उड़ ही गई थी मेरी knowledge हर subject से, so I watched the online lecture of each chapter with full focus and then reflected myself upon the fact that मेरे को उस lecture से क्या क्या समझ आ गया है. After that, moving on to the next point, which is NCERT. And to be honest, I had nothing else except NCERT for social science throughout the end of this journey. No reference book, no question bank, no sample question paper book, nothing. For social science, I had never seen a book other than NCERT. Most probably, मैंने कम से कम 10-20 बार एकदम अच्छे से पढ़ा होगा हर एक पेज NCERT का, because भाई नहीं मारा जाता हर रट्टा क्वेश्चंस को, इसलिए मैं पढ़ता था बार बार इन अ स्टोरी फॉर्म और दिमाग में छप भी जाता था या ऑटोमेटिकली याद हो जाता था. एंड आई मीन माय आंसर राइटिंग स्किल्स इन सोशल साइंस वर ओवर द मून, लाइक जो रेफरेंस बुक में आंसर दिए होते थे उनसे भी ज़्यादा अच्छे आंसर्स फॉर्म कर देता था मैं, और क्वेश्चंस भी समझ आ जाते थे चाहे जितने घुमाए हों, क्योंकि रट्टा तो मारा नहीं होता था कि गलती से किसी और क्वेश्चन का आंसर लिख कर आ जाऊँ, उधर ही बैठ कर बनाता था इमीडिएटली. सो इट वर्क फॉर मी कर्ज फर्स्टली एनसीईआरटी बहुत बार पढ़ी थी और दूसरा माई स्किल्स इन आंसर राइटिंग वर एक्सट्रीमली गुड. बट हेयर इज़ अ ट्विस्ट, इट वोंट वर्क आउट फॉर 95% ऑफ यू. आई एम नॉट रिकमेंडिंग इट टू एनी वन बिकॉज आई एम नॉट ब्रैगिंग, बट आई हैव बीन फॉर्मिंग आंसर्स माई सेल्फ सिंस आई हैव गेंड कॉन्शियसनेस इन लाइफ. आई मीन बहुत पहले से बचपन से लाइक पार्टी और ई भी होते थे बचपन में, उनको भी याद नहीं करता था. आई मीन ट्राई करता था बट पेपर में अपनी भाषा में लिख कर आता था एंड हैंस मेरे को आदत थी. बट आई नो मोस्ट स्टूडेंट्स डोंट फॉलो द सेम पैटर्न, उनको पहली बार आंसर बनाना खुद एक क्वेश्चन पढ़कर और समझकर बहुत लेट सिखाते हैं, तो उससे पहले लिमिटेड क्वेश्चंस होते हैं कि इन्हीं से आएंगे, तो सभी आइडिया लेकर जाते हैं कि ये आया तो इसमें ये पॉइंट्स आएंगे, वो आया तो उसमें वो पॉइंट्स आएंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा. एंड टू बी ऑनेस्ट दिस मैथड वुड वर्क बेटर देन माई मैथड फॉर मोस्ट ऑफ यू, एंड हो सकता है इट्स अ बेटर मैथड बट इट डिडंट वर्क फॉर मी. सो NCERT तो पढ़ो ही पढ़ो, बट क्वेश्चन बैंक रेफरेंस बुक्स वगैरह से हर एक क्वेश्चन और उसमें क्या पॉइंट्स डालने हैं उसका आइडिया लेकर जाओ,
दैट वुड वर्क बेटर, बट क्वेश्चन समझने की क्षमता डेवलप करो, बिकॉज दैट वुड हेल्प यू अ लॉट. मूविंग ऑन टू द थर्ड पॉइंट विच इज क्वेश्चन प्रैक्टिस. एज आई सेड, लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस वगैरह नहीं देखता था मैं. आई मीन एनसीईआरटी पर अंडरलाइन करके पॉइंट्स मेंशन करता था कि इस सब टॉपिक से ये पॉइंट्स बनेंगे और उन पर ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता था, बट रेफरेंस बुक वगैरह तो नहीं लगाई थी. एंड फॉर एमसीक्यूज, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस, केस बेस्ड क्वेश्चंस, आई डिड द असाइनमेंट्स प्रोवाइडेड बाय पढ़ लक्ष्य भैया. और टेलीग्राम पर भी ढूंढ लेता था कहीं ना कहीं से कर ही लेता प्रैक्टिस. बट टू बी ऑनेस्ट, फॉर साइंस आई प्रेफर्ड रीडिंग बुक्स अगेन एंड अगेन rather than doing question practice. Again, खुद को introspect करो and find words best for you और उसी को follow करो. और map work, रट्टा मारो, map खरीदो, बार बार practice करो, मन में खुद से tricks बनाओ. For example, कुद्रेमुखी कर्नाटका ऐसे के ये अपनी मर्जी से ऐसी tricks बनाओ, चाहे जितनी सी लियो, और बार बार practice करो. ये भाई map का, बाकी मेरे को तो नहीं है इसकी secret tip कोई. So that was it for the first segment. Moving on to the next segment. How to read NCERT. So आप इधर एक देख सकते हैं, मैंने पेज अटैच कर दिया है. एंड आई एम गोइंग टू रीड अ पैराग्राफ फ्रॉम दिस पेज फॉर ऑल ऑफ यू, जस्ट लाइक आई यूज टू डू ड्यूरिंग माई क्लास 10th. ओके, सो सबसे पहले NCERT खोलो. मैं चलते चलते रीडिंग करता था, सो वॉक करते हुए एक पैराग्राफ पर फोकस कर लो. एंड जस्ट थिंक समवन इज लिसनिंग टू यू, और तुम किसी को समझा रहे हो. एंड फर्स्टली read the paragraph as it is. Like this paragraph: Belgium is a small country in Europe, smaller in area than the state of Haryana. It has borders with France, the Netherlands, Germany and Luxembourg. It has a population of a little over 1 crore, about half the population of Haryana. The ethnic composition of the small country is very complex. Of the country's total population, 59% lives in the Flemish region and speaks Dutch language. Another 40% people live in the Wallonia region and speak French. Remaining 1% of the Belgians speak German. In the capital city Brussels, 80% people speak French, while 20% are Dutch speaking. So, पहले तो ऐसे एक बार रीड कर लो, और फिर उसके बाद क्या बोलते अपनी पसंदीदा लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करके बोलो देखते हुए. तो क्या बोलते जैसे इसमें बेल्जियम इज़ अ स्मॉल कंट्री इन यूरोप, स्मॉलर इन एरिया दैन द स्टेट ऑफ हरियाणा. इसको कन्वर्ट कर लो कि बेल्जियम एक छोटी सी कंट्री है यूरोप में, जिसका एरिया हरियाणा से भी छोटा है. आगे उसके बॉर्डर्स हैं फ्रांस से, नीदरलैंड से, जर्मनी और लग्जमबर्ग से. इसको मैंने कैसे याद किया था कि बेल्जियम में क्या क्या लैंग्वेज बोलते हैं, फ्रेंच बोलते हैं, जर्मन बोलते हैं, डच बोलते थे. तो उससे तो तीन कंट्रीज तो हो गई, फ्रांस हो गई, नीदरलैंड्स हो गई, जर्मनी हो गई, और लग्जमबर्ग याद हो जाएगा जितनी बार पढ़ोगे. उसके आगे इसके एथनिक कंपोजिशन दी है. एथनिक कंपोजिशन क्या होता है, इसी में शायद बॉटम लेफ्ट में दिया होता है एथनिक, की वो इट इज़ अ सोशल डिवीजन बेस्ड ऑन शेयर कल्चर. अभी बार बार पढ़ोगे तो मन में फिट हो जाता है. उसके बाद आगे देखते देखते कन्वर्ट करते रहो कि कंट्री की टोटल पॉपुलेशन में 59% फ्लेमिश रीजन में रहते हैं और डच लैंग्वेज बोलते हैं. इसका मतलब क्या हो गया कि जो डच लैंग्वेज बोलते हैं वो कौन सी रीजन में रहते हैं, फ्लेमिश रीजन में, और कितनी परसेंटेज है उनकी, 59. आगे लिखा है कि जो फ्रेंच बोलते हैं वो वेलोनिया रीजन में रहते हैं और उनकी प्रोपोर्शन कितनी है, 40%. तो लाइक यू कैन ऑल्सो लर्न इट लाइक दिस कि फ्रेंच है, फ्रेंच एफ से स्टार्ट होता है, पर एफ से उस रीजन को नाम नहीं मिला, एफ से दूसरी रीजन को नाम मिला है जो कि है फ्लेमिश रीजन. और फ्लेमिश रीजन मेजॉरिटी में है और मेजॉरिटी में डच बोली जाती ही, तो इसलिए फ्लेमिश और डच इकट्ठे हैं और वेलोनिया और फ्रेंच इकट्ठे हैं. उसके बाद क्या है कि बाकी अब 59-40-99 हो गया, 1% बचा वो जर्मन बोलते हैं. और क्या बोलते हैं, बाकी कैपिटल सिटी है, कैपिटल सिटी का नाम ब्रसेल्स है, उसमें उठा हिसाब है, उसमें 80% फ्रेंच बोलते हैं जो कि माइनॉरिटी में थे, और बाकी जो 20% बचे वो बोलते हैं अपनी डच लैंग्वेज जो कि पहले मेजॉरिटी में थी, अब कैपिटल में माइनॉरिटी में. तो ऐसे आपने समझ लिया, किसी को समझा दिया खुद. उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या बोलते बुक क्लोज करनी है, जो समझ आया पैराग्राफ से वो बोल देना है बिना देखे. जैसे मैंने ये पैराग्राफ पढ़ा, अब मैंने इसको हाइड कर दिया सामने से, अब मैं देखता हूँ कि मेरे को कितना याद है. तो सबसे पहले तो क्या था कि बेल्जियम छोटी कंट्री है यूरोप में, जिसका एरिया हरियाणा से भी छोटा है. उसको बॉर्डर करते हैं क्या क्या कंट्री, फ्रेंच करती है, जर्मनी करती है, नीदरलैंड्स करती है, और लक्जमबर्ग करती है. बाकी उसकी पॉपुलेशन भी थोड़ी बहुत छोटी है हरियाणा से, आती है मतलब 1 crore थी शायद,
उसके बाद उसकी एथनिक कंपोजिशन बहुत कॉम्प्लेक्स है, 59% लोग हम फ्लेमिश रीजन में रहते हैं जो कि डच बोलते हैं, बाकी वेलोनिया रीजन में रहते हैं 40% जो कि फ्रेंच बोलते हैं, 1% जर्मन बोलते हैं, कैपिटल सिटी में उल्टा हिसाब है, 80% फ्रेंच बोलते हैं, 20% डच बोलते हैं। बस ऐसे ऐसे याद करना है, बाकी अब सोच सकते हो आप कि इससे कैसे कैसे क्वेश्चंस बनेंगे। जैसे इधर से बन सकता है कि डिस्क्राइब द एथनिक कंपोजिशन ऑफ बेल्जियम, तो बस उससे अब तुम पॉइंट्स बना सकते हो। कॉम्प्लेक्स वाला आ जाएगा सबसे पहला पॉइंट, बहुत कॉम्प्लेक्स है। दूसरा, किस किस को बॉर्डर करती है वो भी डाल ही दो, जा जाएगा अपना वेलोनिया रीजन या फ्लेमिश रीजन वाला। अगला आ जाएगा जो बचा होगा रीजन, फिर आ जाएगा कैपिटल सिटी वाला। और एक लाइन ये भी कर सकते हैं कि जो मेजोरिटी में थी वो माइनॉरिटी में आ जाती है कैपिटल सिटी में। ऐसे ऐसे पॉइंट्स भी बना सकते हो। तो बस ऐसे पहले इट माइट बी टाइम टेकिंग, बट धीरे धीरे आदत हो जाएगी और स्पीड बढ़ जाएगी ऐसे रीड करने की। और वाइल रीडिंग यू कैन ऑल्सो थिंक ऑफ द क्वेश्चंस जो आ सकते हैं, तो उसके हिसाब से पॉइंट्स बनाने की ट्राई भी कर सकते हो। बस डेट वॉज इट फॉर दिस सेगमेंट, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट सेगमेंट, द मिस्टेक्स आई डिड इन मैथ्स। सो कमिंग टू द सब्जेक्ट जो 10th तक बहुत से पढ़ने वाले बच्चों का फेवरेट होता है और मोस्ट हेटेड भी यही होता है, और 11th में मैक्सिमम का लीस्ट फेवरेट बन जाते हैं। क्या मतलब, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। हाँ, तो जोक्स अपार्ट, आई कुड हैव इजीली स्कोर्ड 100 on 100 इन दिस सब्जेक्ट, बट ड्यू टू सम मिस्टेक्स आई वॉज अनएबल टू डू सो। तो हाँ, वही मिस्टेक्स आपको बताऊँगा ताकि आप वो मिस्टेक्स ना करें। सो टॉकिंग अबाउट मिस्टेक नंबर 1, विच वॉज ओवर कॉन्फिडेंस। ओके, सो आई हैड स्कोर्ड 100 on 100 इन बोथ ऑफ दीज सब्जेक्ट्स इन क्लास 9th। साइंस में भी 99 थे जस्ट बिकॉज ऑफ पैरासिटामोल की स्पेलिंग ठोक कर आ गया था। बाकी आई वॉज एंटरिंग क्लास 10th विद लॉट ऑफ ओवर कॉन्फिडेंस, बिकॉज 9th में भी आई जस्ट स्टार्टेड स्टडिंग 1 or 2 weeks prior to my examinations, और सभी बोलते थे 10th इज़ अ लॉट ईजियर देन 9th। तो आई बिलीव्ड इसमें भी चल जाएगा ऐसा काम, जो कि ऑफकोर्स बहुत गलत था। तो सोशल साइंस में तो मेरे को अक्ल आ गई थी जब मार्क्स कटना स्टार्ट हुए थे टेस्ट में, बट मैथ्स में एंड तक फुल के आसपास ही आते रहे टेस्ट और एग्ज़ाम दोनों में। सो आई केप्ट प्रोक्रेस्टिनेटिंग क्वेश्चन प्रैक्टिस, और जिसका खामियाजा एंड में पता चल गया। जब तक अक्ल आई लेट हो गया था, फिर भी आई गेव माई बेस्ट एट द एंड, एंड दिस वॉज माई मिस्टेक नंबर 1, सो डोंट बी ओवर कॉन्फिडेंट। मिस्टेक नंबर 2, कम्प्लीटली रिलाइंग ऑन एनसीईआरटी। नाउ आई वोंट से कि एनसीईआरटी इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, इट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, एंड इवन इफ़ यू हैव एनसीईआरटी ऑन योर फिंगर टिप्स तो भी यू आर गोना स्कोर 90+ ईजिली अगर कॉन्सेप्ट अच्छे से आते होंगे। बट कम्प्लीटली रिलाइंग ऑन इट वॉज माई अनदर मिस्टेक, बिकॉज प्रैक्टाइजिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन इन एवरी चैप्टर इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, बट सबसे पहले एनसीईआरटी पर परफेक्शन होनी चाहिए। जब हो जाएगी तभी मूव ऑन करना टू द नेक्स्ट थिंग्स। आई मीन आई वॉज सेव्ड फ्रॉम बाय माई मैथ्स टीचर ऑफ स्कूल, क्योंकि उन्होंने बहुत वेराइटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए थे और पढ़ाते भी कोटेड थे। प्लस आई वॉच वन शॉर्ट्स एट द एंड फ्रॉम वॉरियर बैच ऑफ PW ऑन YT, और कुछ चैप्टर्स के फुल लेक्चर भी अटेंड किए थे, तो मैं उनसे बच गया था, नहीं तो अगर वो नहीं देखे होते तो 85 के आसपास ही आते। सो प्रैक्टाइजिंग अ वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सो हाँ, कम्प्लीटली रिलाइंग ऑन NCERT इज़ रॉन्ग, बट NCERT सबसे पहले करनी है, उसके बाद ही मूव ऑन करना है नेक्स्ट चीज़ों पर। नाउ टॉकिंग अबाउट मिस्टेक नंबर 3, विच वॉज नॉट फॉलोइंग रेफरेंस बुक, इट इज़ कनेक्टेड टू द लास्ट पॉइंट, एंड आई गेस दिस वॉज माई बिगेस्ट ब्लंडर, बिकॉज आई नो बाकी किसी भी सब्जेक्ट के लिए रेफरेंस बुक की ज़रूरत नहीं होती ज़रा भी टू स्कोर गुड, बट अकॉर्डिंग टू मी इट डजंट वर्क लाइक दैट विद मैथ्स, क्योंकि चाहे जितने ही स्ट्रॉन्ग हों कॉन्सेप्ट, कोई अलग सा क्वेश्चन आ गया तो मैकेनिज्म सोचने में बहुत टाइम जाता है, और रेफरेंस बुक में दिए होते हैं हर टाइप के क्वेश्चन। सो आई वुड नॉट रिकमेंड यू कि RD शर्मा कर लो, RS अग्रवाल कर लो, बट आई वुड सजेस्ट यू टू फॉलो NCERT एग्जाम्पल रिलीजियसली, बिकॉज डैट कंटेन्स अ गुड अमाउंट ऑफ क्वेश्चन, और वो कर ली तो यू कैन मूव ऑन टू द अदर बुक्स। बट अब टाइम नहीं बचा है टू डू ऑल ऑफ दिस, बहुत कम दिन बचे हैं, स्टिल यू कैन डू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम एग्जाम्पल जो कि YT में मिल जाएंगे। बाकी यू कैन फॉलो A4S सर की PYQ सीरीज या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली सीरीज, क्योंकि मैंने भी PYQ के लिए उन्हीं की सीरीज फॉलो की थी। एंड रिमेंबर कि हर एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है, चाहे गिवन लिख कर आ जाओ, क्योंकि उसके भी नंबर मिल जाएंगे, एंड गेटिंग वन नंबर इज़ बेटर देन गेटिंग नन। एंड दिस वॉज इट फॉर दिस सेगमेंट, मूविंग ऑन टू द लास्ट सेगमेंट ऑफ दिस वीडियो, द रिसोर्सेज आई फॉलोड। सो नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द रिसोर्सेज आई यूज्ड फॉर बोथ ऑफ दीज सब्जेक्ट्स। नंबर 1, ऑनलाइन लेक्चर्स। फॉर सोशल साइंस आई फॉलोड द लेक्चर्स ऑफ द लेजेंडरी द ग्रास सर,
I literally watched his lectures 4 to 5 times of each chapter throughout the session, of course on 2x speed. And I mean sirf lecture dekhne se hi I can score full marks in tests and normal exams, and I did so. Baki for boards thodi practice to karni hi padegi. And honorable mention to Shubham Pathak ma'am, Baba Bengali ka gyan, sunlight study, bhai ki padhai, etc. सभी के लेक्चर्स देखे थे मैंने कुछ चैप्टर्स के, एंड ऑल ऑफ देम टीच एक्सट्रीमली वेल. एंड फॉर मैथ्स मेरे स्कूल टीचर गोटेड थे, एंड ऑनलाइन लेक्चर्स ऑफ संयम सर, ऋतिक मिश्रा सर एंड E4S सर, दे ऑल आर गोटेड. किसी से पढ़ लो वो तुम्हारे को 100 में से 200 स्कोर कराने वाले टीचर्स हैं. एंड नंबर 2 नोट्स. और नोट्स सोशल साइंस के तो नहीं बनाए थे मैंने खुद, इधर गूगल से चेप देता था कॉपी भरने के लिए, बट या दे वर ऑल्सो ऑफ टॉप नॉच क्वालिटी ताकि फास्ट रिविजन उनसे कर सकूँ. एंड प्री बोर्ड सजेस्टेड इट फ्रॉम द नोट्स ऑफ शोभित भैया, एंड दे वर प्रिटी गुड. इफ़ यू डोंट हैव द कैपेबिलिटी ऑफ रीडिंग NCERT और हर जगह शॉर्टकट्स ही ढूंढते हो तो उनके नोट्स से पढ़ सकते हो. दे आर रियली गुड एज एन अल्टरनेटिव ऑफ NCERT, पर अगर हो सके तो NCERT पढ़ना. और मैथ्स के तो नहीं बनते भाई नोट्स, मैं तो नहीं बनाता था. और फार्मूला शीट्स भी मैंने गूगल से डाउनलोड करके चिपका दी थी सामने, उनसे फार्मूले रट लेता था. एंड नंबर 3 क्वेश्चन प्रैक्टिस. फॉर मैथ्स या तो बुक से करो या YT पर किसी की क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज फॉलो कर लो अच्छी सी, फॉर एग्जांपल E4S सर की सीरीज. एंड फॉर सोशल साइंस भी या तो रेफरेंस बुक से करो, या फिर मैंने तो पढ़ लक्ष्य भैया की असाइनमेंट्स की थी वो भी हवा में, बट दे आर एक्सट्रीमली गुड तो वो भी फॉलो कर सकते हो. बाकी सैम्पल पेपर मैंने किसी के नहीं किए थे तो उसमें मैं क्या ही रिकमेंडेशन दूँ. और अगर तुम्हारे पढ़कर भी नंबर कम आते हैं तो तुम्हारे को बहुत सारे सैम्पल पेपर्स करने चाहिए, तो उसके लिए जो तुम्हारे टीचर्स रिकमेंड करते हैं, ऑनलाइन ट्यूटर्स रिकमेंड करते हैं वो करो. एंड डेट वॉज इट फॉर द लास्ट सेगमेंट. ओके, तो भाइयों और बहनों और मेरे मित्रों, वीडियो ख़त्म हो गई है पर हमारा कनेक्शन अभी भी ऑन है. आपका प्यार और सपोर्ट देख के लगता है कि हमारे जल्दी से बहुत सारे सब्सक्राइबर्स बढ़ जाएंगे और हमारी एक नई दोस्ती का नया चैप्टर शुरू हो गया है. और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो भाई, बटन दबा दो, ज्वाइन हो जाओ हमारी मस्त सी W गैंग में, जहां फन और ज्ञान का तड़का हर वीडियो में होता है. और वो लाइक बटन हमारे बीच का सीक्रेट हैंडशेक है, इसलिए दबा दो भाई. और कमेंट में बताएं कैसा लगा वीडियो, थोड़ी गप्पे मारते हैं उधर. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, शेयरिंग इज केयरिंग. वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि हमारी W गैंग और भी बढ़ जाए. और जैसे अपने फेवरेट मीम्स को भेज दो दोस्तों को, वैसे थोड़ा ज्ञान भी भेज दो. और हाँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारा प्यार और बड़ी वाली जब भी. सक्षम साइनिंग ऑफ, टेक केयर, स्टे ऑसम. और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना. सायोनारा. वास्तविकता के साथ जागो, ये शराब दुनिया में चीजें ऐसे नहीं चलती जैसे आप चाहते हो.